एक शांत लाइब्रेरी में लियो और माया हमेशा एक ही मेज पर बैठते थे, किताबों में खोए हुए, लेकिन उन्होंने कभी बात नहीं की। एक बरसाती दोपहर अचानक बिजली गुल हो गई और पूरे कमरे में अंधेरा छा गया। उस सन्नाटे में लियो को अपने हाथ पर एक कोमल स्पर्श महसूस हुआ। क्या तुम्हें डर लग रहा है? माया ने धीरे से फुसफुसाया, सिर्फ इस बात से कि मैंने कभी नमस्ते नहीं कहा। लियो ने धड़कते दिल के साथ जवाब दिया। जब लाइट वापस आई तो वे अब पढ़ नहीं रहे थे, वे पहली बार एक दूसरे को देख रहे थे। उस शाम एक साझा छतरी साथ चलने के उम्र भर के सफर में बदल गई। यह कोई जादू नहीं था, बस दो दिलों को अपनी लय मिल गई थी।